कुछ ऐसे जानवर जिसको उबासी लेते हुए तुम आज पहली बार देखोगे। सबसे पहले देख लो गोरिल्ला को उबासी लेते हुए। देखने में कुछ ज्यादा ही डरावनी लग रहा है और इसका मुंह का साइज कितना बड़ी है। नेक्स्ट हैमस्टर, जो देखने में कितना क्यूट लगती है, लेकिन इसका उबासी देखने में क्यूट का मॉन्स्टर ज्यादा लग रहा है। नेक्स्ट जंगल की किंग मतलब लायन, जिसका उबासी एक किंग के तरह ही डरावनी है। नेक्स्ट फ्रॉग, जिसका उबासी कुछ ज्यादा ही क्यूट लग रहा है। जाने से पहले सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके जाओ।